वो है। क्या क्या मुझे मस्त है। तो क्या है ये ड्रम? नाइस नाइस नाइस। स्टार्ट। दोबारा सुनाओ एक बार मुझे। ये तो उसके तूफान की साउंड। किसकी साउंड है? तूफान में जो बारिश होती है। किसकी साउंड है, तूफान की या बारिश की? बारिश। पर ये तूफान वाली बारिश है, उसी में ऐसे बादल गरज जाते हैं। नॉर्मल बारिश में भी सॉरी गरजते हैं। गज सॉरी गरजते हैं।